दोस्तों, सुना है क्या? न्यू मैक्सिको के टाउस शहर में एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है। टाउस हम। जी बिल्कुल, ये एक मिस्ट्री वाली आवाज है जो टाउस के लोगों को बरसों से सुनाई दे रही है। ये आवाज इतनी अजीब है कि लोग इसे हम बुलाते हैं। अब तक तो साइंटिस्ट भी ढेर सारे स्टडीज कर चुके हैं, पर इस आवाज का असली सोर्स पता नहीं चला। कोई कहता है इंडस्ट्रियल नॉइज है, तो कोई धरती की अंदरूनी हलचल से जोड़ता है। क्या ये दिमाग का खेल है या सच में कोई मिस्ट्री वाली आवाज? कोई नहीं जानता, पर एक बात तो पक्की है, टाउस हमने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और हाँ, क्या आप भी किसी ऐसी ही मिस्ट्री वाली आवाज के बारे में जानते हैं? कमेंट में जरूर बताएं।